नमस्कार साथियों। तो हम चाइल्डहुड एंड ग्रोइंग अप में बात कर रहे थे। आज उसका हम यूनिट 4। ओके, यूनिट 4 वो क्या है? इंडिविजुअल डिफरेंस डिफरेंसेस एमोंग लर्नर। ये जो तीसरा यूनिट है इसके बारे में आज हम डिस्कस करेंगे। ओके, कैसे आप एक अच्छा बेहतरीन क्वेश्चन का आंसर लिख पाए, ओके, तो उसके बारे में चर्चा करेंगे। सही है। देखिए क्वेश्चन क्या आएगा, मैं अगर बताऊं, हर यूनिट में अमूमन मान के चलिए आपको 5 क्वेश्चन अच्छे से मिल जाएगा। ओके, आप उनमें से कई 4 तो प्रिपेयर कर लीजिए, आपका एग्जाम बहुत अच्छा होकर चला आएगा। ओके, देखो क्या है इंडिविजुअल डिफरेंसेस। ओके, क्वेश्चन क्या आता है पता है? व्हाट इज इंडिविजुअल डिफरेंसेस, इट्स कैरेक्टरिस्टिक्स और नेचर। ओके, द एरिया ऑफ इंडिविजुअल डिफरेंस, कौन कौन से पैरामीटर्स में इंडिविजुअल डिफरेंस होता है, और द एजुकेशनल इंप्लीकेशन इन इंडिविजुअल डिफरेंस, ये क्वेश्चन आता है। सही है। देखिए हमारे यूनिट का पता चल गया। अब हम आहिस्ते से बारीकी से समझने की कोशिश करेंगे क्या होता है इंडिविजुअल डिफरेंस। देखिए पहली बात, इंडिविजुअल डिफरेंस आपको पढ़ाया क्यों जा रहा है? क्योंकि आप जिन बच्चों के साथ डील करेंगे ना, ओके, अमूमन देखा जाता है कि टीचर लोग कहते हैं वो सारे बच्चे को समझ में आ रहा है, तेरे को समझ में नहीं आ रहा है, इतना बड़ा गधा है, मुझे कुछ नहीं आता। ओके, अरे सारे बच्चे कैसे समझेंगे? सारे बच्चे क्या समझ पाएंगे? क्या सारे बच्चों का मेंटल कैपेसिटी सेम है? क्या उनका प्रॉब्लम सॉल्विंग कैपेसिटी सेम है? क्या उनका नॉलेज गेनिंग कैपेसिटी सेम है? क्या उनका कंसंट्रेशन सेम है? नहीं। ओके, हम अमूमन ये पाएंगे किसी हर एक इंडिविजुअल दूसरे इंडिविजुअल से डिफरेंस है। हर इंडिविजुअल का तरीका, उसका देखने का नजरिया दूसरों से अलग ही होता है ना? एक शायद उन्होंने कहा था, ओके, मैं भूल रहा हूँ। ओके, बाद में अगर याद आ जाए तो मैं आपको बता दूंगा। वो था, क्यों देखे दुनिया को किसी और की नज़र से हम, क्यों देखे दुनिया को किसी की और की नज़र से हम, सॉरी सॉरी सॉरी, मेरा गलत हो गया। ओके, अब मेरे को अच्छे से याद है, मैं आगे पीछे से सीक्वेंस कर लिया। ओके, ले दे ले दे के अपने पास एक नज़र ही तो है, ले दे के अपने पास एक नज़र ही तो है, क्यों देखे किसी और, क्यों देखे जिंदगी को किसी और की नज़र से, क्यों देखे जिंदगी को किसी और की नज़र से, हम अपनी नज़र से देखेंगे, क्यों किसी और की तरह से देखेंगे। वैसे ही हर एक इंडिविजुअल का जो सोचने का तरीका, बोलने का तरीका, उनका पढ़ने का तरीका अलग होता है। ओके, तो अगर आप ये जान पाए कि हर बच्चा सेम नहीं है, सब एक तरीके से पढ़ाई नहीं कर सकते, आप उनको डील करने में सक्षम हो। ओके, देखिए बात करते हैं क्या एक्चुअली में ह्यूमन लाइफ जो है, ओके, ड्यूरिंग द बात इट विल स्टार्ट, ओके, एंड द लाइन, द बात आफ्टर बात कंटिन्यूज थ्रू द लाइफ एंड एंड आफ्टर द डेथ। ओके, जन्म के साथ ये शुरू होता है और मृत्यु के बाद ये खत्म हो जाता है हमारी जिंदगी। ओके, ह्यूमन डेवलपमेंट क्या होता है? एट द टाइम दैट व्हेन ए ह्यूमन इंटरेक्ट विद अदर इंडिविजुअल एंड इट्स एनवायरनमेंट, ओके, दैट्स लीड टू द डेवलपमेंट ऑफ दैट इंडिविजुअल। ओके, देखिए क्या लिखा है मैंने, द प्रोसेस ऑफ ह्यूमन डेवलपमेंट, the process of human development starts at birth, continues throughout the life and end after the death. Okay, जन्म से शुरू होके डेथ तक इसका लाइफ चलता है। ओके, और उसी दौरान ह्यूमन डेवलपमेंट इज द इंटरेक्शन ऑफ इंडिविजुअल विद द एनवायरनमेंट। जो इंडिविजुअल है वो एनवायरनमेंट के साथ इंटरेक्ट करके अपनी जिंदगी को संवारता है, अपना डेवलपमेंट करता है। ओके, हमने पढ़ लिया था डेवलपमेंट क्या क्या होता है। एन इंडिविजुअल पोजेसेस फिजिकल डेवलपमेंट, मेंटल डेवलपमेंट, इमोशनल डेवलपमेंट एंड सोशल डेवलपमेंट। हमने पढ़ा है ना, हर एक स्टेज में पढ़ लिया है। चाइल्डहुड में कैसे होता है, एडल्टनेस में क्या क्या फिजिकल डेवलपमेंट, क्या मेंटल डेवलपमेंट, क्या सोशल डेवलपमेंट, क्या मोरल डेवलपमेंट होता है, ये सब हमने डिस्कस कर लिया है। ओके, ओके, सच कैरेक्टर्स, सच डेवलपमेंट व्हिच आर डिफरेंट फ्रॉम अदर। ओके, हर एक बच्चे का क्या मेंटल डेवलपमेंट सेम होता है? नहीं होता है। हर एक बच्चे का क्या सोशल डेवलपमेंट सेम होता है? नहीं होता है, अलग अलग होता है ना? तो लेकिन कुछ सिमिलरिटी भी होते हैं, ऐसा नहीं कि एकदम से लेके डिफर हो जाएंगे, कुछ नहीं, कुछ ना कुछ सिमिलरिटी भी तो होती है। सम सिमिलर कैरेक्टरिस्टिक्स आर आल्सो बी ऑब्जर्व्ड अमंग द इंडिविजुअल। होप यू अंडरस्टैंड दिस। ओके, हमें क्या पता चला कि जिंदगी आफ्टर बर्थ, सॉरी, बिगिनिंग फ्रॉम द बर्थ एंड it will end after the death, and during this physical, mental, social, emotional development are occur by the interacting with environment। Okay, देखिए क्या लिखा है नेक्स्ट। इट हैज बीन एक्सपेरिमेंटेड दैट इवन इफ ट्विन्स आर आल्सो नॉट इक्वल। ओके, जुड़वे भी इक्वल नहीं होते, सेम नहीं होते। दो भाई होंगे, जुड़वा होंगे, लेकिन उनका फिजिकल डेवलपमेंट अलग हो सकता है, उनका मेंटल डेवलपमेंट अलग हो सकता है। एक बहुत ही एग्रेसिव हो सकता है, एक बहुत ही शांत रहता है। इसका मतलब है इन दी वर्ल्ड ट्विन्स आर आल्सो नॉट इक्वल। वन इंडिविजुअल डिफर फ्रॉम अदर individual in respect of height, weight, maturity, color, intelligence, creativity, perception, problem solving, cooperative activities, feelings of love, affection, and other characteristics are called individual difference। समझ में आया? आपका डेफिनेशन एक तगड़ा डेफिनेशन मैंने लिख दिया है, देखिए अच्छे से एक बार फिर से।
It has been experimented that even twins are not equal. Okay, twins are not equals in the world. One individual differ from another individual in respect of height, weight, maturity, color, intelligence, creativity, perception, problem solving, cooperative attitude, फीलिंग ऑफ लव, अफेक्शन, ये सारी चीजों में उनका डिफरेंस दिखाई देते हैं ना, इसी को ही बोलते हैं इंडिविजुअल डिफरेंस। होप यू अंडरस्टैंड दिस। ओके, देखिए नीचे मैंने एक और डेफिनेशन लिखा है, ओके, जो कि टू वोट दिया था। उनके हिसाब से इंडिविजुअल डिफरेंस आर फाउंड इन ए साइकोलॉजिकल कैरेक्टरिस्टिक्स, फिजिकल एबिलिटी, मेंटल एबिलिटी, नॉलेज, हैबिट, पर्सनालिटी एंड अदर कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ द। क्या इंडिविजुअल डिफरेंस किसे कहते हैं हम? तो इंडिविजुअल में उसका साइकोलॉजी डिफरेंस हो सकता है, उसका फिजिकल डेवलपमेंट, फिजिकल एबिलिटी अलग हो सकता है, उनका मेंटल एबिलिटी, उनका नॉलेज, उनका हैबिट, उनका पर्सनालिटी, इन सारी चीज़ों में डिफरेंसेस दिखता है। ओके, यही है हमारा डेफिनेशन व्हाट इज इंडिविजुअल डिफरेंस। होप यू अंडरस्टैंड। ओके, इसके बाद हम इसके नेचर के बारे में बात करेंगे, तो इनको आप अच्छे से लिख लीजिए पहले। देखिए नेचर और कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ इंडिविजुअल डिफरेंस। ओके, क्या कैरेक्टरिस्टिक्स है इंडिविजुअल डिफरेंस का देखते हैं। इंडिविजुअल डिफरेंस मीन्स ए मैटर ऑफ डिग्री। ओके, मैटर ऑफ डिग्री मतलब क्या? कितने प्रोपोर्शन में डिफरेंस है एक इंडिविजुअल में, वही। दिस इज नॉट ए काइंड। आप डिफरेंस का मतलब ऐसा नहीं है कि एकदम से अलग ही है। ओके, ये लड़का दूसरे लड़का से बहुत ही अलग है, ऐसा नहीं। कुछ डिग्री में, कुछ अनुपात में, ओके, कुछ प्रोपोर्शन में जो डिफरेंसेस देखा जाता है उसी को ही इंडिविजुअल डिफरेंसेस कहते हैं। ऐसे नहीं है एक कुत्ता और बिल्ली ये दोनों अलग होंगे, है ना, लेकिन सेम बिल्लियों के ब्रीड में कुछ कुछ जो होते हैं ऐसे ही, मैं इस चीज की बात कर रहा हूँ। ओके, इट्स नॉट ए काइंड। ओके, एक डिफरेंट काइंड ऑफ डिफरेंसेस आर नॉट देयर। ओके, देयर आर सम डिग्रीज प्रोपोर्शनेट व्हिच विल बी डिफरेंट बिटवीन अमंग द इंडिविजुअल एंड इंडिविजुअल। ओके, अंडरस्टैंड। और देखिए क्या है, इंडिविजुअल डिफरेंस इन्वॉल्व द डिफरेंस इन कॉग्निटिव, अफेक्टिव एंड साइकोमोटर एबिलिटी। आपने पढ़ा होगा कॉग्निटिव, कॉग्निटिव डेवलपमेंट, साइकोमोटर डेवलपमेंट, अफेक्टिव डेवलपमेंट, ये हमारे 3 डोमेन है ना, कॉग्निटिव डोमेन, अफेक्टिव डोमेन, साइकोमोटर डोमेन, है ना। इन तीनों में जो डिफरेंसेस होता है वही मेनली हमारे इंडिविजुअल डिफरेंस के लिए उत्तरदायी होता है। ओके, जैसे कि कॉग्निटिव में क्या क्या होता है, आप खुद बताइए क्या क्या होता है। कॉग्निटिव मतलब हमारा ब्रेन, ओके, हमारा दिमाग, इससे रिलेटेड। इसका मतलब नॉलेज, है ना, हर एक इंडिविजुअल में डिफरेंट होता है। नॉलेज, अंडरस्टैंडिंग, एप्लीकेशन, एनालिसिस, सिंथेसिस एंड इवैल्यूएशन, है ना। किस तरीके से वो अपनी ज्ञान का उपयोग करता है, किस तरीके से वो सोचता है, उसका तर्क कैसा है ना, वो कितने दूर तक, कितने अच्छे से, कितने तेजी से सोच सकता है, ये सब उसके कॉग्निटिव डेवलपमेंट आता है। ओके, और हर किसी का ये सेम नहीं होता, ये देयर आर डिफरेंस इन कॉग्निटिव, है ना। और क्या, इफेक्टिव डोमेन, इफेक्टिव डोमेन में एटीट्यूड, ओके, उसका अभिवृत्ति, उसका एटीट्यूड कैसा होता है, उसका इंटरेस्ट किस में है, उसके वैल्यूज क्या है, उसके मोटिव्स क्या है, उसके कल्चर, उसके ट्रेडिशन, ये सारे उसके इफेक्टिव डोमेन में आ जाते हैं, है ना। जैसे कि हम कोई इंटरेस्ट का खेल, ओके, बचपन से 2 लड़के तेज हैं पढ़ाई में, ओके, उनका मेंटल कैपेसिटी वो अमूमन सेम ही आता है, लेकिन एक का इंटरेस्ट आ गया डॉक्टर बनने में, एक का इंटरेस्ट आ गया वो एक सोल्जर बनेगा। ओके, उसको अपने देश के प्रति जो देशभक्ति है उसको अच्छे से, उसका इंटरेस्ट वहाँ पे चला गया, तो उस वो मिलिट्री लाइन में चला गया, बीएसएफ या आर्मी या कमांडो हो गया। और दूसरा एक अच्छा सा डॉक्टर बन गया। इसका मतलब उनका इंटरेस्ट जिसमें होगा वो उस रास्ते पे अमूमन चलने की कोशिश करेंगे। ओके, उनका एटीट्यूड, ओके, उनका वैल्यू, वो कैसे दूसरों के साथ पेश आते हैं, कैसे उनको बिहेव देते हैं, ये सारी चीजें उसके इफेक्टिव डोमेन में आ जाएंगे। उसका मोटिव, उनका कल्चर, उनका ट्रेडिशन, ये सब इफेक्टिव डोमेन में होता है ना। आप सब अमूमन पाएंगे, आप जिस क्लास में बैठ रहे हैं अभी तो आप पढ़ रहे हैं ना, उस क्लास में आप देखिए कि हर कोई सेम कल्चर से नहीं है, हर कोई सेम ट्रेडिशन से नहीं है, हर हर किसी का वैल्यूज और किसी का इंटरेस्ट अलग अलग हो, हर लोगों का एटीट्यूड बहुत ही अलग होता है। कोई कोई ऐसे एटीट्यूड होते हैं जो कि बहुत अच्छे होते हैं, फ्रेंडली होते हैं, कुछ गुस्सेल रहते हैं, है ना, कुछ मनुष्य रहते हैं। होप यू अंडरस्टैंड दिस इज द इफेक्टिव डोमेन डिफरेंसेस। और क्या, साइकोमोटर, साइकोमोटर में क्या होता है, मैनिपुलेशन, वो कैसे अच्छी तरीके से बोल पाते हैं। आप उम्र पे कुछ लड़के अच्छे दिखते हैं, उनका वैल्यू सिस्टम सही है, उनका कल्चर सही है, उनका नॉलेज ठीक ठाक है, अंडरस्टैंडिंग ठीक ठाक है, लेकिन जब कहीं किसी एक स्टेज पे बोलने का कुछ उनको अगर परफॉर्मेंस या सुजोग मिले तो उस समय वो अच्छे से परफॉर्म नहीं कर पाते। इसका मतलब क्या, उनका मैनिपुलेशन सही नहीं है ना। साइकोमोटर स्किल थोड़ा सा उनका लो वाला, स्टेज फियर जिसे कहते हैं, है ना। और क्या, और क्या कह सकते हैं, हैंडलिंग, ड्राइंग, पेंटिंग, डांसिंग, एक्टिंग, etc. Which all are the differences, the main reason of individual differences. हर एक स्टेज में कुछ ना कुछ डिफरेंस रहता है इन डिग्री, नॉट ए काइंड। ओके, कुछ ना कुछ प्रोपोर्शन में हर एक इंडिविजुअल के अंदर डिफरेंस दिखाई देते हैं। होप यू अंडरस्टैंड दिस। ये हो गया। और क्या, देखिए पॉइंट 3 में मैंने क्या बोला, ये तो इन्वॉल्व डिफरेंट इन कॉग्निटिव, एफेक्टिव एंड साइकोमोटर एबिलिटी, लेकिन इंडिविजुअल डिफरेंस इज ऑफ 2 टाइप्स। आईडी का मतलब समझ रहे हो ना, आईडी का मतलब इंडिविजुअल डिफरेंस है। ओके, क्या लिखूं मैं, individual difference are of 2 types, one is inter individual difference, another one is इंट्रा इंडिविजुअल डिफरेंस। देखिए इंटर मतलब, और इंट्रा आप इस वर्ड से शायद वाकिफ होंगे। ओके, इंटर मतलब और इंट्रा, इंट्रा मतलब खुद के अंदर से। ओके, पहले आप इंट्रा देख लेते हैं। इंट्रा, इट इज द डिफरेंस एग्जिस्ट विद इन एन इंडिविजुअल इन सेवरल कैरेक्टरिस्टिक्स। ओके, एक
व्यक्ति के अंदर, इंडिविजुअल के अंदर जो डिफरेंसेस देखा जाता है, दैट इज द इंट्रा, ओके, दैट इज द इंट्रा। फॉर एग्जांपल, ओके, मैथमेटिक्स एबिलिटी ऑफ राम इज हाई, ओके, राम का मैथमेटिक्स में जो पकड़ है वो अच्छा है, लेकिन वेयर लैंग्वेज एबिलिटी इज लो, लेकिन वो लिटरेचर सब्जेक्ट में बहुत वीक है। समझ में आया? दैट्स द इंट्रा इंडिविजुअल डिफरेंस। और क्या इंटर मतलब इट इज एग्जिस्ट बिटवीन टू टू इंडिविजुअल ग्रुप और अमंग थ्री और मोर इंडिविजुअल ग्रुप। जैसे मैं आपको बताऊं, हर एक जो स्कूल कम्युनिटी होते हैं, कोई एक और हाई स्कूल के कोई और एक और हाई स्कूल से अगर होता है, तो आप देखेंगे अमूमन वो उस स्कूल के 10th क्लास के लड़के और किसी अदर स्कूल के 10th क्लास के लड़के, उन दोनों के अंदर बहुत सारे डिफरेंस आप देखेंगे। दैट इज द इंट्रा इंडिविजुअल डिफरेंसेस एंड इट इज द इंट्रा, समझ में? इंट्रा और इंटर। इंट्रा मतलब आदमी का अंदर ही, जैसे कि आप शायद किसी सब्जेक्ट में अच्छे होंगे, आपका पकड़ अच्छा होगा, आपका नॉलेज उस फील्ड में अच्छा होगा, और किसी किसी फील्ड में आपका अच्छा नहीं होगा। ओके, तो आप जो ग्रेजुएशन के दौरान आप जिस डिग्री जिस ऑनर्स में पढ़े होंगे, आपने आपके आपके पास उसका पकड़ बहुत अच्छा होगा, इसीलिए आपने उससे उसके साथ ज्वाइन किया है ना? समझ में आया? इंटर और इंट्रा इंडिविजुअल डिफरेंसेस, होप यू अंडरस्टैंड। देखिए, अब हम क्या करते हैं, एक ये लिख लिए ना, एक एक अच्छे से आपको बता देता हूँ कि इंडिविजुअल डिफरेंसेस आखिर होता कैसे है। ओके, इसके बारे में हम डिस्कस कर लेंगे अभी। देखिए, इंडिविजुअल डिफरेंस, इंडिविजुअल डिफरेंस, या ये, आप अगर हम इसका चिंतन करें तो इंडिविजुअल डिफरेंसेस क्या इनहेरिटेड होते हैं, क्या जन्मजात होते हैं? हाँ, कुछ कुछ केस में ये सब होते हैं, इनहेरिटेड होते हैं, और कुछ हम एक्वायर करते हैं। मेजर डिफरेंस होते हैं, कुछ हम एक्वायर करते हैं और कुछ क्या इनहेरिटेड होते हैं। ओके, तो हम इसको दो ब्रांच में डिवाइड कर सकते हैं। एक है इनहेरिटेड, इनहेरिटेड कुछ कैरेक्टरिस्टिक्स ऐसे होते हैं जो हम एक्वायर, और कुछ होता है एक्वायर। एक्वायर मतलब जब वो सोसाइटी में, जब उसके एनवायरनमेंट में जब वो इंटरेक्शन करेगा एक इंडिविजुअल, तब जो चीजें वो सीखेगा और जो कुछ वो नहीं सीख पाएगा, ओके, उन सब से ये प्रभावित होता है। दैट क्रिएट्स द इंडिविजुअल डिफरेंस विद एक्वायर। आप इनहेरिटेड और एक्वायर के इस वायरिंग से आप परिचित होंगे। ओके, इनहेरिटेड मतलब जो हमारे जेनेटिक्स में है ना, जो हम कहते हैं ना, कुछ कुछ घर के लड़के ओके बहुत गुस्से होते हैं, उसके पापा भी बहुत गुस्से वाले होते हैं, उसके दादाजी भी, मतलब क्या वो देयर टेम्परामेंट आर एंग्री। ओके, होता है ना, अमूमन ऐसे आप पाएंगे। ओके, देखिए इनहेरिटेड में क्या क्या डिफरेंस आ सकता है। एक तो आता है फिजिकल, है ना, फिजिकल आपका जो अभी बॉडी स्ट्रक्चर है, आप अमूमन नहीं पाएंगे आपके मम्मी या पापा से थोड़ा सा मैच, ओके, ऐसा दिखाई देता है ना, उनके हाइट, उनका कलर, वो सारी चीजें ओके आपके पास आता है। और क्या फिजिकल डेवलपमेंट, अमूमन हम बता भी सकते हैं मेंटल, ओके, मेंटल सम इंटेलिजेंस जिसको बोलते हैं, ओके, इंटेलिजेंस वो थोड़ा सा हमारे जेनेटिक्स इट विल एग्रेस है, ओके, उसका कुछ ना कुछ इफेक्ट होता है। अगर आपके मम्मी पापा अच्छे हैं, ओके, क्योंकि उनके पास बहुत अच्छे कैरेक्टर है, तो आपके पास आए हैं ना, तब जाके आपका मेंटल डेवलपमेंट ऐसे हुआ है। ऐसे एक ही दिन में कुछ नहीं होता, क्योंकि दीज आर दी इनहेरिटेड कैरेक्टरिस्टिक्स। हम मेंटल कैपेसिटी को इम्प्रूव कर सकते हैं, लेकिन कुछ जो होते हैं ना गिफ्टेड, ओके, जो पढ़ने में तेज इसलिए है क्योंकि उनका जो मेंटल कैपेसिटी है थ्रू इनहेरिटेड कैरेक्टर्स दे आर हाई। ओके, और क्या फिजिकल, मेंटल और टेम्परामेंट। टेम्परामेंट मैंने बोला ना आपको, कोई कोई बहुत गुस्सेल होते हैं, कोई ऐसे बहुत ही रुदाल किस्म के होते हैं। रुदाल मतलब जो रोते रहते हैं, थोड़ा सा कुछ हो गया तो वो उनका टेम्परामेंट ऐसा होता है कि वो अचानक से भयभीत हो जाते हैं। ओके, दैट आर दी टेम्परामेंट ऑफ इनहेरिटेड। फिजिकल आता है, मेंटल एंड टेम्परामेंट आर द इनहेरिटेड थिंग्स विच इज कॉज द इंडिविजुअल डिफरेंस। ओके, और एक्वायर में क्या क्या आएगा? एक्वायर में पहले तो आएगा सोशल। ओके, आप जब पैदा हुए आपने अपने सोसाइटी देखा और अपने सोसाइटी की के ढांचे में खुद को ढालने लगे। सोशल, कल्चरल, ओके, ये तो इनहेरिट नहीं हो सकता, ये हम एक्वायर करके रहे हैं। ओके, एजुकेशनल, एजुकेशनल मैंने ये मैंने यहाँ पे मेंटल में आप ये मत समझिए कि जो ऐसे बच्चा पैदा हो जाए कि वो एजुकेशन में एकदम तोड़ फोड़ मचा देगा, ऐसा नहीं है। ओके, जो पढ़ेगा, जो मेहनत करेगा, ओके, जो उसमें लगेगा, उसी को ही एजुकेशन का नॉलेज, अंडरस्टैंडिंग, ये सब उसके पास ऑटोमेटिक चले आएगा। ओके, तो कहते हैं ना, माता सरस्वती कभी आपको निराश होने ही नहीं देगी। ओके, सरस्वती माता आपको कभी निराश होने ही नहीं देगी। अगर आप मेहनत करें तो, आप उसको एक्वायर करें तो, आपके अंदर वो नॉलेज आए तो। ओके, आप मेहनत करते रहिए, कंटिन्यूअसली पढ़ते रहिए, आपको सब आ जाएगा। ओके, एजुकेशनल, इमोशनल, okay, which all are these acquired characters or inherited characters, okay, that brings the individual differences. Hope you understand this. आया, कल हम इसके अंदर और डिस्कस करेंगे, इसमें हम एरिया ऑफ इंडिविजुअल डिफरेंसेस एंड क्या एजुकेशनल इंप्लीकेशन उसको देखेंगे। होप यू अंडरस्टैंड दिस। ओके, आप इसका नोट अच्छे से करिए, तब जाके आपको फायदा होगा। सही है।